पहले जेवीटी वाले एंड अब जेओए वाले फंसे कोर्ट में। आइए इसी के ऊपर बात करेंगे हम कि जेओए आईटी एग्ज़ाम के ऊपर क्यों तलवार लटकी। जेओए 817 पोस्ट कोड क्यों कोर्ट में गया और 19,000 छात्रों का भविष्य जो है वो इस वक्त कोर्ट में लटक चुका है। और एचपीएसएससी का क्या कहना है इस मामले में, उस चीज़ के बारे में हम चर्चा करेंगे। जितने भी एग्ज़ाम्स हो रहे हैं वो कोर्ट में जा रहे हैं, कुछ ना कुछ खामियां वहाँ पर आपको देखने को मिल रही है। जैसे आपका जेबीटी का केस, ये भी कोर्ट में चला हुआ है। अब आपका जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का जो है वो केस भी जो है वो कोर्ट में चला हुआ है। इससे पहले आपने देखा होगा कि जो टीजीटी भर्ती थी या जो आपके पिछली जो नोटिफिकेशन निकली थी उसमें जितने भी एग्ज़ाम्स थे वो कोर्ट के चक्कर में फंस के आ चुके हैं। तो आज हम जूनियर ऑफिस असिस्टेंट जो आईटी का जो एग्ज़ाम है 817 पोस्ट कोड वाला, उसके विषय में जो है हम चर्चा करेंगे। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और टेलीग्राम लिंक को आप जो है वो ज्वाइन कर लें। टेलीग्राम ग्रुप को, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। वहाँ पर आपको डेली क्विज़ेस मिलती है, साथ ही साथ जो मेरी वीकली पीडीएफ होती है वो भी आपको वहाँ पर मिल जाती है। और साथ ही साथ जो न्यूज़ होती है, डेली न्यूज़, वो भी आपको वहाँ पर मिल जाती है। जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ होती है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, वो भी आपको वहाँ पर मिल जाती है। ठीक है, लेटेस्ट अपडेट्स आपको वहाँ पर मिल जाती है। मेरे डेली वीडियोज़ आपको वहाँ पर मिल जाते हैं और भी काफ़ी सारी जो है वहाँ पे हेल्प मिल जाएगी आपको। तो आप इसको ज्वाइन कीजिए, लिंक उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो देखो, जेओए वालों पर लटकी तलवार, जेओए 817 कोर्ट केस के चक्कर में लटका हजारों का भविष्य और 19,000 जो छात्र हैं उनका जो है वो भविष्य इस वक्त जो है वो कोर्ट में लटका है। इसके बारे में चर्चा करेंगे हम, क्यों वो कोर्ट में लटका हुआ है, क्या उसके पीछे रीजंस हैं और आगे क्या होने वाला है, इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। तो पहले भी आपका जेबीटी का केस जो है वो कोर्ट में लटका हुआ है। केस ये था कि जेबीटी जो कमीशन था उसमें बीएड वालों को जो है वो ऐड किया गया। ठीक है, कि बीएड वाले भी जो है वो एलिजिबल है जेबीटी वालों के लिए, जेबीटी करने के लिए, जेबीटी के कमीशन के लिए। तो वो भी जो है वो हाई कोर्ट में केस लटका हुआ है, ये भी चला हुआ है काफ़ी समय से। अब एक और केस जुड़ चुका है हाई कोर्ट से, जूनियर ऑफिस असिस्टेंट, जिसमें आपकी 19,000 जो है वो अभ्यर्थी पास हो चुके हैं रिटन एग्जाम्स में और वो अब जो है वो टाइपिंग के लिए जो है वो बैठे हुए हैं, टाइपिंग जो है वो दे रहे हैं। और ये पोस्टें थी आपकी 1900 कुछ पोस्टें हैं ये। ठीक है, ये आपको याद रखना है। तो रिटर्न एग्जाम्स जो है वो 19,000 जो है वो अभ्यर्थी पास कर चुके हैं। अब 19,000 अभ्यर्थी जो है वो टाइपिंग टेस्ट के लिए जो है वो क्वालिफाई कर टाइपिंग टेस्ट के लिए बैठे हुए हैं और 1900 पोस्टों को जो है यहाँ पर भरा जाना है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट 817 पोस्ट कोड में। अब मसला ये हुआ कि 556 वालों ने यहाँ पर केस किया और केस क्यों किया इसके बारे में हम यहाँ पर न्यूज़ पढ़ते हैं। यहाँ पर देखो, नोटिस है यह हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का। इट इज इंफॉर्मेशन ऑफ ऑल कंसर्न दैट कंसिक्वेंट अपॉन द डायरेक्शन पास्ड बाय ऑनरेबल हाई कोर्ट ऑफ हिमाचल प्रदेश। मतलब यहाँ पे ऑनरेबल हाई कोर्ट जो है हमारा हिमाचल प्रदेश, उन्होंने आदेश दिया है यहाँ पे कि केस नंबर है यहाँ पे 3,894 ऑफ 2019, केस नंबर 2,329, 2,420, 2,421, 2,422, 2,423, 2,424, 2,361, 2,349, 3,111, 3,112, 3,116, 3,133, 3,134, 3,137, 3,141, 3,142, 3,144, 3,148, 3,151, 3,182, 3,184, 3,887, 3,888, 3,891, 3,892, 3,893, 4,032, 4,033 एंड 4,049 ऑफ 2021। तो ये केस नंबर है और ऑनरेबल हाई कोर्ट में इन्होंने जो है वो केस दायर किया है पोस्ट कोड 817 के खिलाफ, यानी कि जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी एग्जाम जो है पोस्ट कोड 817, उसके जो है वो रिस्पेक्ट में इन्होंने जो है वो केस जो है वो दायर किया है। अब एचपीएसएससी यहाँ पर क्या बोलता है कि 27 अगस्त 2021
से लेकर 5 सितंबर 2021 तक की जितनी भी टाइपिंग है वो स्थगित कर दी गई हैं। ठीक है, यानी कि वो पोस्टपोन कर दी गई हैं, ये आपको याद रखना। तो 27 अगस्त से 5 सितंबर के बीच में जिनकी भी टाइपिंग है वो कैंसिल हो चुकी है, तो कृपया करके हमीरपुर ना पहुंचें। ठीक है, ये हम एचपी बोर्ड जो है वो हमीरपुर का आदेश है, और हाई कोर्ट के आदेश पर जो है वो हिमाचल प्रदेश जो हमीरपुर बोर्ड है उन्होंने ये आदेश जारी किए हैं कि 27 अगस्त 2021 से 5 सितंबर 2021 तक जो है वो जेओआईटी की एग्जाम्स की जो टाइपिंग टेस्ट है वो नहीं होगा। अब यहाँ पर देखिए न्यूज़ पढ़ते हैं हम कि क्या मसला था। जेओए पोस्ट कोड 817 पर स्टे, हाई कोर्ट में मामला, आगामी सभी टाइपिंग टेस्ट स्थगित, 556 के अभ्यर्थी पदों को मर्ज करने के एवज में गए हैं कोर्ट। अब यहाँ पर यह मसला है कि 556 के जो अभ्यर्थी हैं, 556 पोस्ट कोड हुआ था आज से 2016 में। ठीक है, तो उसमें यहाँ पर कुछ पोस्टें जो है वो वैकेंट रह गई थी। तो अब 556 वालों ने ये जो है वो आरोप लगाया है 817 पोस्ट कोड के ऊपर कि इस 817 पोस्ट कोड में जो वैकेंट पोस्टेस जो 556 की थी वो ऐड की गई हैं। ठीक है, तो उसको लेकर जो है ये अभ्यर्थी जो है वो कोर्ट में गए हैं। अब यहाँ पर देखिए आखिर वही हुआ जिसका अंदेशा बताया जा रहा था। पोस्ट कोड 817 के तहत होने वाले जूनियर ऑफिस असिस्टेंट आईटी की भर्ती पर माननीय प्रदेश हाईकोर्ट ने स्टे लगा दिया है। ठीक है, ऐसे में अब इस पोस्ट कोड के तहत शुक्रवार से होने वाले टाइपिंग टेस्ट की परीक्षा स्थगित कर दी गई है। 14 जुलाई से हो रही इस परीक्षा के शेड्यूल को कमीशन ने फिलहाल 27 अगस्त से 5 सितंबर 2021 तक स्थगित कर दिया गया है। खबर की पुष्टि हिमाचल प्रदेश कर्मचारी आयोग के सचिव डॉक्टर जितेंद्र कंवर ने की है। पोस्ट कोड 556 के तहत जेओए के अभ्यर्थियों द्वारा कोर्ट में जाने के बाद पोस्ट कोड 817 की भर्ती पर स्टे लगा है। बताते हैं कि पोस्ट कोड 556 के तहत खाली रह गई पोस्टों को पोस्ट कोड 817 में मर्ज किया गया है। यानी कि 556 में यहाँ पर यह बोला गया कि जो वैकेंट पोस्ट रह गई थी उनको मर्ज कर दिया गया है 817 में, ये बोला गया है। अभ्यर्थियों ने कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था। बताते चलें कि पोस्ट कोड 556 के तहत 1156 पद भरे जाने थे। यह भर्ती प्रक्रिया 2016 में शुरू की गई हुई थी। R&P रूल के चक्कर में यह भर्ती मुकम्मल नहीं हो पाई। कभी कंप्यूटर डिप्लोमा तो कभी हायर क्वालिफिकेशन को पेंच इस भर्ती में फंसा रहा। पहली बार 1156 पदों में से फरवरी 2019 में 596 जो अभ्यर्थी हैं वो सिलेक्ट किए गए थे। 556 पोस्ट कोड में से जो है वो 596 जो है वो 2019 में सिलेक्ट किए थे, और बाद में 29 और पास कर जो है वो 625 जो है वो आंकड़ा ये पहुंच गया था सिलेक्ट होने वालों का। शेष जो 531 पद शेष रह गए थे, जो 531 पद शेष रह गए थे, इनमें से कुछ लोग कोर्ट में चले गए थे, लेकिन किन्हीं कारणों से उनकी नियुक्ति भी नहीं हो पाई, और बाद में कमीशन ने शेष बची पुरानी पोस्टों को भी पोस्ट कोड 817 के तहत होने वाले जेओए की नई भर्ती में मर्ज कर दिया था। तो मतलब यहाँ पर तो ये बोला गया है कि 817 जो पोस्ट कोड है उसमें 556 की जो 531 पोस्टें हैं उनको मर्ज कर दिया गया है। ठीक है, ये बोला गया है। अब ये HPSSC की तरफ से क्या जो है वो जवाब रहता है इसका हाई कोर्ट में, वो हमको देखना पड़ेगा कि क्या वाकई में 817 में जो है वो 531 पोस्टें मर्ज की गई हैं, ये देखना पड़ेगा। पोस्ट कोड 556 के अभ्यर्थियों ने इसके विरोध में कोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, जिसके बाद कोर्ट ने इस गुरुवार को पोस्ट कोड 817 के तहत होने वाली भर्ती पर स्टे लगा दिया है। इस कोड के तहत 1867 पद भरे जाने हैं। यानी कि कितने जेओआईटी के तहत जो है वो कितने पद भर जाने हैं, यहाँ पे बोला गया है 1867 पद। इसमें लिखित परीक्षा में 19,024 अभ्यर्थी पास हो चुके हैं, और उनके टाइपिंग टेस्ट 14 जुलाई से 18 सितंबर तक जो है वो चलने हैं। अब कमीशन कोर्ट में रिप्लाई करेगा, उसके बाद कोर्ट के आदेशों के बाद यह टेस्ट लिए जा सकेंगे। तो मतलब ये है कि अभी 27 अगस्त से आपको 5 सितंबर तक जो है वो टाइपिंग टेस्ट देने के लिए जो है वो नहीं जाना, क्योंकि ये अभी जो है वो कोर्ट ने यहाँ पर स्टे लगा दिया है। ठीक है,
तो देखो, अब काफ़ी सारे जो है वो मसले जो है वो कोर्ट में चले हुए हैं। जेबीटी केस भी जो है वो कोर्ट में चले हुआ है, ठीक है। और जूनियर ऑफिस असिस्टेंट का एग्ज़ाम भी जो है वो कोर्ट में चला जा चुका है। तो ऐसे में मैं आप सभी को यही जो है वो सुझाव दूंगा कि एक तो हमारे पास सोशल मीडिया का माध्यम रहता है, ट्विटर, फेसबुक, इनके माध्यम से जो है आप सरकार को अवगत कराएं कि ये जो मामले हैं उनको जल्द से जल्द जो है वो सही तरीके से जो है वो सुचारू रूप से चलाया जाए। यानी कि ये जो भर्तियां हैं जेबीटी की और जेओए की, इनको जो है वो सुचारू रूप से जो है वो कमीशन करवाया जाए, और जो आईटी की जो है टाइपिंग टेस्ट करवाया जाए, और उनकी जो है वो रिक्रूटमेंट जो है वो करवाई जाए। ट्विटर और एफबी के माध्यम से, सोशल मीडिया के माध्यम से जो है आप ये कर सकते हैं, ठीक है। और अब देखते हैं हिमाचल प्रदेश जो हमीरपुर बोर्ड है उनका रिप्लाई क्या रहता है, ठीक है। मैं तो सभी से यही अनुरोध करूंगा कि ये सरकार से जो है ये अनुरोध किया जाए कि जल्द से जल्द जेबीटी की भर्ती भी करवाई जाए, और जेओए का जो टाइपिंग टेस्ट है उनको भी करवाया जाए, और ये रिक्रूटमेंट जो है वो सारी की सारी जो है वो करवाई जाए। इसके अलावा मैं कुछ नहीं बोलूँगा। अगर कोई मैंने गलत बात बोली हो तो मुझे माफ़ करना। तो अभी के लिए तो फिलहाल मैं इतना ही बोलूँगा। फिर मिलूंगा एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, आपका दिन शुभ हो, जय हिंद।